आखिर ये क्या चीज है जिसे बड़े बड़े क्रूज शिप समुद्र के अंदर इतनी ज्यादा तादाद में डालते हैं, जिससे कुछ ही सेकंड में समुद्र का पानी इतना ज्यादा गंदा हो जाता है। बाय द वे ये वही चीज है जो आप में से बहुत से लोग समझ रहे होंगे। देखो, जो ये क्रूज शिप्स होते हैं ये कई महीनों के लिए समुद्री यात्रा पर जाते हैं, जिनमें दुनिया भर से लोग वर्ल्ड टूर करते हैं। अब सामान्य सी बात है, जब एक शिप के अंदर इतने सारे लोग ट्रेवल करेंगे तो वो कहीं ना कहीं फ्रेश भी होंगे। तो ये उन्हीं लोगों का फ्रेश मटेरियल, मेरा मतलब है वेस्ट मटेरियल है, जिसे ऐसे ही समुद्र के अंदर डिकम्पोज कर दिया जाता है।